सकता है? देखिए डीएनएस जो है वो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, एलर्जी प्रॉब्लम होती है। तो अगर आपको सर्दी, नाक बहना, छींकें आना ये सब समस्या है तो एलर्जी के कारण है, डीएनएस के कारण नहीं। तो काफ़ी लोगों को डीएनएस की प्रॉब्लम होती है, लेकिन उनको कुछ नहीं होता क्योंकि उन्हें एलर्जी एलर्जी नहीं है। तो अगर आपको एलर्जी है और ये नाक बहना, छींकें आना ये सब समस्या है तो मोस्टली आप R49 10 बूंद आधे कप पानी में दिन में 3 बार और एलियम सिपट हैटी और काली विस्ट हैटी दोनों को मिला के 2 बूंद सुबह, दोपहर, शाम लीजिए, आपकी एलर्जी की समस्या ठीक हो जाएगी। डीएनएस के लिए कैलकेरिया फ्लोर 6x 6 गोली सुबह, दोपहर, शाम ले सकते हैं। ऑपरेट कराने के बाद भी अगर आपकी एलर्जी ठीक नहीं हुई तो आपको छींकें आएँगी और नाक बहेगी।